राहुल सुनो। हेलो, गुड मॉर्निंग सर। वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। गुड मॉर्निंग सर। मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग टू एवरीबॉडी कनेक्टेड। गुड आफ्टरनून सर। गुड आफ्टरनून। ओके ओके, नाउ इट इज गुड आफ्टरनून। ओके, तो I am going to start with the present topic, today's topic. I have already completed the importance of economy in Indian importance of economy in Indian agriculture. Next one is integrated nutrient management. Now I am going to start with integrated pest management. Hello. Yes, sir. Integrated, yes, sir. Integrated pest management. हिंदी में अगर इसको कहें तो आप कहेंगे इंटीग्रेटेड मीन्स समन्वित। पेस्ट मीन्स एनी डिस्ट्रक्टिव थिंग। डिस्ट्रक्टिव थिंग दैट इज कॉल्ड एज इन हिंदी इज कॉल्ड एज इन हिंदी इज कॉल्ड एज सर साउंड इको कर रहा है। साउंड इको कर रहा है। साउंड इको कर रहे हैं। साउंड साउंड हेलो। अभी भी एक हो रहा है? नहीं। यस सर। यस सर हो रहा है। यस सर हो रहा है। हेलो, इज इट ऑडिबल क्लियरली? यस सर। यस सर। हाँ यस, अब मैं भी आप लोगों की आवाज क्लियर। यस सर। सो टुडेज टॉपिक अदर टॉपिक इज इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट। हिंदी में इसे कहेंगे समन्वित, समन्वित पेस्ट रोग कारक की व्यवस्था। जैसे आपको पेस्ट मतलब जो है जैसे एनी डिस्ट्रक्टिव थिंग दैट काजेज डिजीजेज इन द फील्ड क्रॉप्स दैट इज कॉल्ड एज पेस्ट। इन दिस टॉपिक वी विल कंसीडर ऑल द इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट इज अ पेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम दैट यूटिलाइजेज
all the appropriate techniques to minimize the pest population at levels below their causing economic injury in the context of environment. Now these days we are trying to approach in every management like integrated, as I have already delivered lecture on integrated nutrient management. Integrated nutrient management, we have to apply nutrients from different sources, whether it is organic manure, inorganic fertilizers, or some biomaterials like azospillum. In the same way, if we have to manage the pest which causes diseases and other insects problem in the field crops, so we should apply, or we should approach all the approaches, all the management practices, rather than single insecticide application or pesticide application or herbicide application. So how it is possible? This is the theme of the today's lecture. Though there are several pathogens of pests and endognostic macroorganisms, they are also known to be effective on pests for several decades, but they were not commercially exploited because of lack of their quick effect and easy availability of chemical pesticides instead of biopesticides and IPM approach. ये जो टॉपिक है ये कोई बहुत नया नहीं है, ये पहले से ही इसको किसान नोइंगली फॉलो करते रहे और ये इफेक्टिव भी रहा है, लेकिन व्यापारिक तौर पर इसका बहुत प्रचलन नहीं हुआ। और उसका कारण एक था कि इन अप्रोचेस से तुरंत प्रभाव नहीं दिखाई पड़ता है। जैसे आपने कोई भी रोग लगा हुआ है या फसल में कीड़े लगे, आपने कोई पेस्टिसाइड डाल दिया तुरंत कंट्रोल हो, लेकिन अगर हम ये अप्रोच अगर केवल करते हैं, इन अप्रोच का प्रयास करते हैं, तो दैट मे टेक लॉन्गर टाइम। That's why it has not been so much popularized. And easy availability of pesticides also discourages towards this integrated pest management. But now slowly but steadily, there has been growing awareness about the role of cultural and biological methods in pest control. Now cultural and biological methods are the two major components in the integrated pest management. अभी आप जानना चाहेंगे cultural methods क्या है, biological methods क्या है। तो first I am going to start with the cultural methods. Cultural methods is nothing, as you are all aware that in agronomy, from sowing to harvesting, whatever we done scientifically, that is called as cultural management, from date of sowing to harvesting of the crop. Different approaches, how the crop is sown, how much seed is required, at what time it should be sown, these all approaches comes under cultural management. And by cultural management, you can restrict up to some extent the adverse effect of these all pests. How this is possible? First one is agronomic adjustment or management, which is necessary for higher yield, and at the same time are directed to prevent mass multiplication and spread of pests by modifying the crop microclimate or by increasing favorable environment around the crop by following approaches. In the प्रयासों के से आप
फसल को एक फेवरेबल इन्वायरमेंट जो कि उसके लिए वांछित है उसको हमें क्रिएट करना है। अगर फसल अच्छी तरह ग्रो होगी, हेल्दी होगी, विग्रस होगी, तो उसको इन रोगों का प्रभाव कम पड़ेगा। जैसे नाउ दिस डेज वी आर फेसिंग द एपिडेमिक एनवायरनमेंट ऑफ कोरोना फॉर बट देयर इज नो एनी मेडिसिन रिकमेंडेड फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ दिस कोरोना। वी आवर गवर्नमेंट एंड आवर डॉक्टर्स आर एम्फसाइजिंग that you should develop immunity. Immunity if is developed in your body, then you may escape from the infection of corona. In the same way in this crop management, we are trying to focus on integrated pest management. Immunity aisa nahi hai ki aapke andar koi apne aap develop ho jayegi. उसके लिए क्या है, आपको टाइमली यू हैव टू टेक फूड, यू हैव टू डू एक्सरसाइज, यू हैव टू टेक प्रिकॉशन फॉर फ्रॉम इन्फेक्शन ऑफ अदर्स बाय वेयरिंग मास्क एंड मेंटेनिंग डिस्टेंस। दिस ऑल अप्रोचेस कम्स अंडर कल्चर। हेलो एक्सक्यूज मी सर, सर कोई रिक्वेस्ट भेज रहा है सर क्लास के लिए, उसको एक्सेप्ट कर लीजिए। कौन है? हम कोई गया नहीं था उसको लिंक मिल गया है। कौन है वो? हो गया सर, अभी मेरा इससे टूट गया सर। हैं हो गया सर, कंटिन्यू कीजिए। हां हो गया ना, ठीक है, ओके। My voice is clearly audible? Yes, sir. Fully audible. So, in the same way, in the, whatever we are trying to keep or for escaping from the infection of corona, in the same way, we should try other approaches for pest management. Pest means insects, pest means disease, pest means weeds, all these harmful materials or living materials or living things that causes diseases and infection in the crop, how we should keep our crop for escaping the attack of this undesirable or harmful material. So there are different agronomic management means from sowing to harvesting, whatever the management we follow, that all comes under agronomic management. From sowing to total cultivation, how the total cultivation of the crop is done, that crop and field management, that all comes under agronomic management. And in agronomic management, these all things are called as cultural methods. So first point I want to highlight, sanitation. We have to keep our crop fully sanitized. Like in our days, as we are using the sanitizer, it is used for cleaning your hands, your or other bodies. In the same way, we have to keep our crop sanitized. How it is done? It includes removal of destructive materials from seed, organic manures like FYM, whatever, if you are going to use the any organic manure, then that organic manure should be well decomposed. And your seed, whatever the seed you are applying to sow the crop, that seed should be free from insects eggs. Jaise kide chote chote unke ande ya unke लार्वी ये सब उनके साथ अटैच होते हैं, दैट शुड बी क्लीन्ड। एंड दिस क्लीनिंग इज डन बाय सीड ट्रीटमेंट। सीड ट्रीटमेंट इज डन बाय फंजिसाइड्स लाइक मटीरियल्स। बट
human by practically human cleaning is desirable. अगर किसी बीच के साथ कोई दिस डर्टी थिंग्स अभी इफ इट इज अटैच दैट इट शुड दैट द सीड शुड बी क्लीन बिकॉज इफ दीज मटीरियल्स रीचेस टू द फील्ड देन व्हाट हैपेंस दैट अनडिजायरेबल मटीरियल देयर एंड दैट विल डैमेज योर causes damage on the crop. Destruction of alternate host minimizes pest population buildup. Alternate host जो भी जहां पे कीड़े जाकर अगर मान लीजिए किसी खेत के चारों तरफ बहुत सारे घास फूस उगे हुए हैं या वहां काउडंग फैला हुआ है sometimes farmers क्या करते हैं कि वो आपके जो भी फील्ड है उसके बगल में उनके पास जो भी कटे से उनके काऊ या उनके डंग गोबर वगैरह वहीं पर डंप करते जाते हैं. डंप करने से क्या, ये मैं आपको बिल्कुल प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ. मैंने राइस के ऊपर बहुत सारे डेमोन्स्ट्रेशन फार्मर्स फील्ड पर कराए हैं. वहां हमने देखा कि ये अनोइंगली या नोइंगली किसान ये करते हैं. तो अगर कोई भी आप इस तरह के काउंटर और बचाव तरफ फैला देंगे या बर्ड्स की क्लीनिंग नहीं करेंगे, खेत के चारों तरफ मेड़ होता है, मेड़ के ऊपर घास फूस नहीं रहना चाहिए, दैट शुड बी क्लीन. अगर ये वीड्स वहां पर ग्रो करते रहेंगे उसकी क्लीनिंग नहीं होगी तो वीड्स के ऊपर ही बहुत सारे कीड़े अपनी जगह बना लेते हैं. वो वहां तो ग्रो करते हैं उसके बाद वो आके फसल पर अटैक करते हैं. तो सैनिटेशन इन रेस्पेक्ट ऑफ सीड्स, इन रेस्पेक्ट ऑफ ऑर्गेनिक मैन्योर्स, दैट शुड बी वेल डिकम्पोज. If you apply undecomposed organic manure, then what happens? In farmyard, we mix all the waste materials, cow dung, by mixing all these things, this FOM is prepared. But this all material should be well decomposed. ये अच्छी तरह सड़ जाना चाहिए. If you apply this undecomposed material in the field, then that may cause that that will utilize your the nutrient for its decomposition. Whatever if you are applying some amount of chemical fertilizers, that will exhaust by the decomposition in decomposition of the materials. So it should be well decomposed. After decomposition, the release of nutrient will be easier. So this is about sanitation. Sanitation means you have to keep your seed, whatever the materials you are using, that should be clean, and your at the same time your field, your khet bhi aapki saaf honi chahiye, khet ke surrounding mein birds bhi saaf honi chahiye. Then another approach is tillage and intercultivation. Tillage and intercultivation kya hai? What बिफोर दी सोइंग ऑफ क्रॉप वी प्लाउ द फील्ड, खेत को जोता जाता है और समटाइम्स द फैलो फील्ड इज ऑल्सो प्लाउड. तो आफ्टर प्लाइंग दी थारो प्लाइंग इज वेरी मच रिक्वायर्ड. प्लाइंग ऑफ द फील्ड ब्रिंग्स अबाउट अनफेवरेबल कंडीशंस फॉर मल्टीप्लीकेशन ऑफ पेस्ट एंड डिजीज एज वेल एज बीस एंड weeds are controlled by intercultivation. Intercultivation क्या है? After sowing of the crop, जो उसमें निराई गुड़ाई इत्यादि हम करते हैं, that is called as intercultivation. So if you follow timely intercultivation, that will also minimizes the attack of these pests. Pupa of harmful organisms is exposed after plowing and eaten by birds. आप देखे होंगे कभी, आप देखा होगा जब कभी खेत की जुताई हो रही होती है तो उसके पीछे बहुत से बर्ड्स, चिड़िया या और जो ये सब चीजें उड़ने लगती है. वो क्या करती है, प्लॉइंग के बाद जो कीड़ों मकोड़ों के जो छोटे मोटे जो बिल्कुल बिगनिंग स्टेज में होते हैं उनको वो पिकअप करके वो उसको खाते हैं. उनके लिए वो फूड मटीरियल, फीडिंग मटीरियल हो जाता है. तो उससे आपकी फील्ड की क्लीनिंग, अब आपने फारो जुदाई की है तो उससे आपकी ये प्यूपा
लार्वी स्टेज में भी जो कीड़े मकोड़ों की जो चीज़ें वहाँ होती हैं वो उनसे कंट्रोल हो जाता है. तो थारो प्रिपरेशन फील्ड प्लॉइंग एंड इंटर कल्टिवेशन इज ऑल्सो रिक्वायर्ड फॉर इफेक्टिव इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट. जुताई करने से खेत के अंदर जो घास उग रहे हैं या जो बिल्कुल डॉर्मेंट स्टेज में वो ऊपर आ जाते हैं खेत के टॉप लेयर पर, और इन ब्राइट सनशाइन दे बिकम्स डिहाइड्रेटेड एंड किल्ड. उनका सर्वाइवल फिर उतना आसान नहीं होता है. एंड बाय प्लाइंग ऑल द वीड्स आर डैमेज बाय कटिंग ऑफ द प्लाउ एंड सम वीड्स आर बरीड इन द सॉइल. प्लाइंग के बाद आप प्लैंकिंग करते हैं, पटा चलाते हैं या कोई फसल बोने के लिए, तो उसमें जो भी वीड्स या जो भी जो ऊपर आ जाते हैं वो जब पाटा लगाने के बाद वो दब जाते हैं खेत के नीचे चले जाते हैं, तो वहाँ वो उतना हार्म फसल को नहीं पहुँचा पाते. एंड अनदर अप्रोच इज सेलेक्शन ऑफ वेराइटीज. अभी हम क्रॉप कल्टिवेशन जो हम आपको पूरा पढ़ाएंगे तो उसमें किसी भी फसल की खेती के लिए देर आर डिफरेंट इम्प्रूव वेराइटीज आर रिकमेंडेड एंड इट इज अवेलेबल. मोस्ट ऑफ द फार्मर्स आर यूजिंग ट्रेडिशनल वेराइटीज दैट शुड नॉट बी यूज बाई द फार्मर्स. जो रिकमेंडेड वेराइटीज हाई एंडिंग हैं उन्हीं को अप्लाई करना की सोई करनी चाहिए डिफरेंट इन डिफरेंट क्रॉप्स. Varieties with high potential and quality with, without resistance to pests and diseases are the main causes of frequent epidemics and mass multiplication of pests and diseases. जो old varieties हैं traditional varieties हैं उसमें वो प्रतिरोधक क्षमता नहीं होती है. अगर ऐसी variety को आप ग्रो करेंगे तो उससे आपके ये insect pests के या disease के occurrence की संभावना बढ़ जाती है. So, there are large number of crop varieties which are resistant or tolerant to pests and diseases have been developed to suit different agro ecosystems. Selection of such crop varieties can bring down the losses considerably. So, ऐसी प्रजाति का चुनाव करें जो जिनमें रोग प्रतिरोधक क्षमता उससे आपके डिजीज ऑकरेंस की संभावना काफी हद तक कम हो जाएगी या नहीं संभावना नहीं के बराबर. तो दिस अप्रोच इज आल्सो वेरी मच कंसीडर्ड इन इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट. नेक्स्ट अप्रोच इज टाइम ऑफ सोइंग. किस समय फसल की बुआई करें इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. Farmers are knowing कि कौन से वेरी वेल कि विच क्रॉप शुड बी सोन एट वॉट टाइम, बट यही फार्मर्स हैं जो कि डिलेड सोइंग करते हैं इन अनसाइंटिफिक मैनर. जैसे आपकी गेहूँ की खेती की इस समय हो रही है और सोइंग भी हो रही है अभी दिस इज 18th दिसंबर. तो ऑप्टिमम टाइम ऑफ सोइंग ऑफ दिस वीट इज टाइमली 15th नवंबर टू 15th दिसंबर. नॉर्मल टाइम इसका बीत चुका है, नाउ इट इज डिलेड टाइम. इस समय जो भी गेहूं की बुआई होगी वो पिछैती होगी, पिछैती मतलब लेट. अगर आप किसी फसल की बुआई समय से कर लेते हैं देन दैट क्रॉप विल ग्रो विग्रेसली इन ए हेल्दी मैनर and that can faces very well towards the attack of this insect pest or disease. Late sown condition में फसल की जो प्रतिरोधक क्षमता है वो उतना favorable time नहीं मिलता जितना कि timely sowing से मिलता है. मैंने वीट का example दिया. इसके अलावा आज इस रबी सीजन में सरसों की फसल इस समय चल रही. सरसों की फसल में क्या होता है हम लोग कहते हैं कि इट शुड बी सोन
अप टू मैक्सिमम अप टू 15th ऑफ नवंबर क्यों ऐसा करते हैं? इसलिए कहते हैं कि अगर आप लेट होते हैं सरसों की फसल को, तो उसमें जब उसमें फली आती है उस समय विंटर सीजन में क्लाउडी वेदर विंटर सीजन स्टार्ट हो जाता है, जैसे इस समय आपका चल रहा है। और इसी ये वेदर जो है उसमें माहो का प्रकोप होने की संभावना बढ़ा देता है। माहो एक बहुत छोटा कीड़ा होता है, मनी कलर का होता है, और वो पूरा सरसों की फसल को जो भी उसके ग्रेन फॉर्मेशन स्टेज में होता है वो पूरा उसका वो सक कर देता है, तो उससे पूरी पूरी फसल जो है वो डैमेज हो जाती है। 50-75% तक यील्ड लॉस हो जाता है। लेकिन अगर आप नवंबर में उसकी सोइंग कर लेते हैं तो उसकी फली निकल करके आपकी जब इसमें अटैक शुरू होता है कीट का, तब तक आपकी फसल मेच्योर हो जाती है और आप उसको हार्वेस्ट करते हो। तो ये दीज आर दी अप्रोचेस ऑफ टाइमली सोइंग ऑफ द क्रॉप सो दैट योर क्रॉप मे बी एस्केप्ड फ्रॉम द अनडिजायरेबल वेदर कंडीशन। हमने मस्टर्ड का और इनका एग्जाम्पल दिया है। तो हर क्रॉप की एक ऑप्टिमम टाइम ऑफ सोइंग, उपयुक्त समय पर बुआई करने से आप कीड़े मकोड़े रोगों से आप अपने फसलों को बचा लेंगे। दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट अप्रोच फॉर इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट। यही हमने इसमें राइटअप में दिया है जो आपको समझने में आसानी होगी, मैं उसको पढ़ देता हूँ। एज वेदर इन्फ्लुएंसेस डेवलपमेंटल रिदम ऑफ क्रॉप प्लांट्स एज वेदर ग्रोथ एंड सर्वाइवल ऑफ पेस्ट एंड डिजीजेज serious setback occurs when the weather conditions are such as to bring about coincidence of occurrence of susceptible growth stages with highest incidence of pest and disease occurs. Therefore, adjustments in sowing dates are often selected and tried as an agronomic strategy to minimize the crop losses and damages due to pest occurrence. I have given different examples of this time of sowing approach in IPM. First example is, for example, late sown maize suffers from borer damage. जो भी मक्के की खेती देर में नुकसान करते हैं उसमें बोरर एक कीड़ा होता है, स्टेम बोरर, वो उसमें इसका प्रकोप होने की संभावना बढ़ जाती है। लेट सोन मेल राइस में सफर लेस फ्रॉम बोरर अटैक इफ प्लांटेड टाइमली। धान की खेती अगर समय से आप कर लेते हैं तो बोरर अटैक की संभावना कम हो जाती है। अर्ली मैच्योरिंग कॉटन वैराइटीज एस्केप फ्रॉम पिंक बॉलवर्म अटैक इन पंजाब एंड हरियाणा। कॉटन की जो खेती होती है, कपास की खेती पंजाब हरियाणा में होती है, वहां पर अर्ली मैच्योरिंग वैरायटी शॉर्ट ड्यूरेशन वैरायटीज को प्रेफर करना चाहिए, जहां पर पिंक बॉलवर्म इज ए वेरी प्रॉब्लमेटिक इंसेक्ट दैट डैमेजेस फुल्ली टू द डैमेजेस द कॉटन क्रॉप। तो इससे बचने के लिए अर्ली मैच्योरिंग वैरायटीज को प्रेफर करना चाहिए। टाइमली सोइंग ऑफ मस्टर्ड में इसके फ्रॉम एफिड अटैक। अभी हमने आपको एग्जाम्पल बताया कि अगर सरसों की बुआई अगर समय से मतलब 15 अक्टूबर से सोइंग इज स्टार्टेड फ्रॉम 15th ऑफ अक्टूबर अप टू मैक्सिमम अप टू फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर और सेकेंड वीक ऑफ नवंबर, फर्स्ट फोर्टनाइट ऑफ नवंबर मीन फर्स्ट 15 डेज ऑफ नवंबर इज वेरी वेरी ऑप्टिमम फॉर सोइंग ऑफ मस्टर्ड। बट इफ फार्मर्स डिले देन व्हाट हैपेंस, जिस समय क्लाउडी वेदर और फॉगी वेदर जब शुरू होता है विंटर सीजन में, तब तक आपकी फसल में फली नहीं आ पाती है, फसल स्टार्ट होती है, तो उस केस में ये आपकी पूरी फसल डैमेज हो जाती है ड्यू टू अटैक ऑफ एफिड। एफिड इन हिंदी किस कारण है? माहो। माहो का प्रभाव फसल क्रॉप में बहुत ज्यादा होता है ड्यू टू डिलेड सोइंग ऑफ दी। सो टाइमली सोइंग इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट अप्रोच
for integrated pest management. एक बार कीड़े का प्रकोप या रोग का प्रकोप हो जाने के बाद आपके पास पेस्टिसाइड्स हैं, इंसेक्टिसाइड्स हैं, लेकिन उससे आप कुछ हद तक बचा पाएंगे, लेकिन डैमेज तो हो जाता है. तो उस डैमेज से बचने के लिए आपको अपने फसल की बुआई समय से करनी चाहिए. Then another approach, very much important approach is plant population. और फसल में हम लोग पहली बात तो यह है कि हम लोग ये सजेस्ट करते हैं किसानों को कि आप लाइन से बुआई करें, लाइन से बुआई या लाइन से रोपाई करें. और लाइन टू लाइन एंड प्लांट टू प्लांट हम स्पेसिंग रिकमेंड करते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द फार्मर्स आर नॉट फॉलोइंग दिस रिकमेंडेड स्पेसिंग रिगार्डिंग प्लांट पॉपुलेशन. तो होता क्या है, अगर आप ब्रॉडकास्ट कर रहे हो, आप इस प्लांट पॉपुलेशन को मेंटेन नहीं कर रहे हैं और आपने फसल की बुआई बहुत घनी कर दी. डेंसली पॉपुलेटेड क्रॉप इनवाइट्स द एनवायरमेंट ऑफ ह्यूमिडिटी, एक्सेसिव ह्यूमिडिटी. एंड अगर आपकी ह्यूमिडिटी ज्यादा है क्रॉप फसल के चालू हो, तो दैट विल बी ए फेवरेबल इन्वायरमेंट फॉर डेवलपमेंट ऑफ एनी डिजीजेस और एनी इंसेक्ट. सो ऑप्टिमम प्लांट पॉपुलेशन शुड बी मेंटेन. प्लांट पॉपुलेशन पर यूनिट एरिया इन्फ्लुएंस क्रॉप सराउंडिंग एनवायरमेंट. Densely dense plant canopy leads to high humidity, which build up congenial environment for pest and disease multiplication. Inter and intra row spacing. Inter and intra row spacing means row to row distance and plant to plant distance. Spacing should be maintained appropriately to minimize the humidity build up within the crop plant canopy. Therefore, recommended optimum plant population should be maintained. जैसे धान के खेती में हम लोग we always recommend that it should be sown in lines and line to line distance should be 20 centimeter and plant to plant or hill to hill if it is planted that should be 10 to 15 centimeter, not beyond that. लेकिन जब किसान रैंडम प्लांटिंग करते हैं, हम लोग इस इफ यू सो द क्रॉप और ट्रांसप्लांट द राइस क्रॉप इन द बाय अडॉप्टिंग दिस स्पेसिंग, देन 50 हिल्स पर स्क्वायर मीटर विल कम. लेकिन किसान रैंडम ट्रांसप्लांटिंग भी कर रहे हैं एंड दे आर ब्रॉडकास्टिंग द राइस सीड्स both the conditions, whether it is puddled or unpuddled. Puddled means the musky, in standing water if we plow the field and after plowing it is planted and the tongue, it is done. So in broadcasting method and maintaining lesser plant population or higher plant population, both the approaches are harmful. In respect of pest management, so maintaining optimum plant population is very much important for integrated pest management. Application of manures and fertilizers. फसल में खाद और उर्वरक इनका प्रयोग भी करते समय कुछ सावधानियां adopt करना चाहिए for particularly for pest management. As I have already told you that if organic manures like FYM is to be applied, it should be well decomposed. Because undecomposed or partial decomposed FYM application may lead to occurrence of pests. अगर अच्छी तरह सड़ी हुई गोबर खाद आप जो अप्लाई कर रहे नहीं है तो उससे कीड़े मकोड़े या रोगों के डेवलप होने की संभावना फसल में बढ़ जाती है. इसलिए अच्छी तरह सड़ी हुई गोबर खाद को ही अप्लाई करें. समटाइम्स होता क्या है कि किसान सीधे गोबर फ्रेश काउडंग को खेत में डाल देते हैं,
और उसको ऐसा छोड़ देते हैं। तो होता क्या है कि ब्राइट सनशाइन अगर है तो आपके सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो उसमें है वो उसमें खत्म हो जाते हैं। इन इन समर सीजन वो पूरे उसमें हाई ब्राइट सनशाइन में वो हाई टेम्परेचर टू हाई टेम्परेचर वो मर जाते हैं। तो उसका फिर कोई मतलब नहीं है उस खेत में डालने। इस शुड बी वेल इनकॉर्पोरेटेड इनटू द सोइल राइट वेल डिकम्पोज्ड ऑर्गेनिक मैनर शुड बी अप्लाइड। तो मैन्यूर अप्लाई करने में तो ये बात ध्यान देने की है। इफ यू आर अप्लाइंग केमिकल फर्टिलाइजर्स सम अमाउंट ऑफ केमिकल फर्टिलाइजर्स इज वेरी मच रिक्वायर्ड। इंटीग्रेटेड न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट जैसे हमने कहा कि सारी गोबर खाद या उसी से आप उसकी पूर्ति नहीं कर सकते हैं क्योंकि इतनी ज़्यादा गोबर इस समय अवेलेबल नहीं है। लेकिन अगर आप केमिकल फर्टिलाइजर अप्लाई कर रहे हैं तो उसमें आपको ध्यान ये देना है एक्सेसिव नाइट्रोजन एप्लीकेशन इंक्रीजेज ससेप्टिबिलिटी ऑफ क्रॉप टू सकिंग एंड लीफ ईटिंग पेस्ट। नाइट्रोजन की जो मात्रा है वो आवश्यकता से अधिक नहीं प्रयोग करना चाहिए। किसान करके कह रहे हैं दे आर अप्लाइंग ओनली यूरिया फॉस्फेटिक फर्टिलाइजर्स पोटेशियम कुछ डालते हैं और पोटेशियम फर्टिलाइजर तो डालते ही नहीं। केवल यूरिया आप डालने से क्या होगा आपने जितनी उसमें रिक्वायरमेंट नाइट्रोजन की है उससे कहीं अधिक आप अप्लाई कर रहे हैं। होता क्या है कि उससे वेजिटेटिव ग्रोथ बढ़ जाती है। किसान सोचता है हमारी फसल बहुत अच्छी चल रही है लेकिन आपने उसके साथ सपोर्टिंग फॉस्फोरस एंड पोटेशियम अप्लाई नहीं किया है या किया है तो बहुत बड़ा किया है। तो उससे जो है आपकी एक्सेसिव नाइट्रोजन एप्लीकेशन इंक्रीजेस ससेप्टिबिलिटी ऑफ क्रॉप टू सकिंग एंड लीफ ईटिंग पेस्ट। जब पौधे में बहुत ज्यादा पत्तियों की ये सब ग्रोथ बढ़ जाती है तो वो इनवाइट करते हैं अटैक इनवाइट करते हैं पेस्ट अटैक के लिए। कीड़े मकोड़े अगर अटैक होते हैं उनको डैमेज करना शुरू कर देते हैं। हायर रेट ऑफ नाइट्रोजन एप्लीकेशन देन द रिकमेंडेड रेट विदाउट कोरस्पॉन्डिंग इंक्रीज इन फॉस्फोरस एंड पोटेशियम इज द मेन फैक्टर फॉर हेवी पेस्ट एंड डिजीज इंसिडेंट। देर आर सम क्रॉप वैरायटीज which require higher amount of nitrogen but at the same time you have to apply the appropriate amount of phosphatic and potassic fertilizers also. If the crop varieties are having higher yield potentials they may require higher amount of chemical fertilizers but that should be applied in an appropriate amount. Say for example if you are applying in rice in case of rice 100 kg of nitrogen is required 120 kg recommended 120 kg nitrogen aapko isme apply karna hai to uske sath aapko 60 kg phosphorus 60 kg potassium ko bhi apply karna chahiye lekin agar aap sankar dhan hybrid rice ko agar aap grow kar rahe hain वो अभी हम आपके बाद में आगे उसमें आपको पढ़ाएंगे उसमें बताएंगे इनके साथ वाइस की क्रिया में करेंगे। तो जो संकर धान है उनकी यील्ड पोटेंशियल ज्यादा होती है उसके लिए नाइट्रोजन की मात्रा 120 से बढ़ाकर 150 किलो तक जो है वो रिकमेंड कर रहे हैं। लेकिन नॉर्मल वेराइटीज में हम 60 किलो फॉस्फोरस देते हैं तो हाइब्रिड राइस में हम 75 किलो देते हैं 75 किलो। Just balancing the nutrient requirement and the requirement that is decided on the basis of yield potential of the particular variety or hybrid. So, therefore, balanced application of NPK helps the crop to tolerate pests and diseases considerably. Next approach is water management. Irrigation can reduce the soil inhabiting pests. Soil inhabiting means जो कि मिट्टी के अंदर वो
कीड़े मकोड़े पड़े रहते हैं उनको जो है आप सिंचाई कर कर खेत में सिंचाई करने से वो पेस्ट आपके सफोकेशन के कारण वो जो है क्या करते हैं जब पानी अंदर जाता है तो बहुत सारे आपके इवन जो रैट्स जो डैमेज करते हैं टाइम ऑफ मैच्योरिटी अगर आप उसमें इरीगेट कर देते हैं तो बाहर निकल आते हैं। तो इरीगेशन इज आल्सो वेरी गुड अप्रोच फॉर कंट्रोलिंग दिस पेस्ट। इरीगेशन कैन रिड्यूस द सॉइल इनहेबिटिंग पेस्ट बाई सफोकेशन और एक्सपोजिंग देम टू सॉइल सरफेस टू बी ईटन बाई बर्ड्स। सिंचाई देने करने से आपके जो अंदर जो हिडन जो आपके कीड़े मकोड़े का जो पेस्ट जो है कीड़े वो बाहर आ जाते हैं एंड दैट इज डैमेज बाई दे आर किल्ड बाई द बर्ड्स। इरीगेटिंग पोटैटो क्रॉप एट ट्यूबर फॉर्मेशन स्टेज कैन मिनिमाइज द पोटैटो स्कैब डिजीज। आलू में एक पोटैटो स्कैब डिजीज होती है लेकिन और वो ट्यूबर फॉर्मेशन उसमें आलू की ग्रोथ होने लगती है उस समय अगर आप उसमें इरीगेशन कर देते हैं तो उस डिजीज से आलू की फसल को बचाया जा सकता है। अर्ली ब्लाइट एंड लेट ब्लाइट इज आर वेरी वेरी कॉमन प्रॉब्लमेटिक डिजीज इन अकर्स इन पोटैटो कल्टिवेशन। सो अर्ली ब्लाइट एंड चारकोल रॉट डिजीजेज ऑफ पोटैटो कैन आल्सो बी चेक्ड बाय फरो इरिगेशन देन स्प्रिंकलर इरिगेशन। इरिगेशन इज डन बाय डिफरेंट मेथड्स and different method has its own importance and significance. In case of potato, the potato crop should be irrigated through furrow irrigation, then sprinkler irrigation, and it can, that's why the early blight and all these diseases can be controlled up to some extent. Then habitat diversification. हैबिटेट डाइवर्सिफिकेशन मीन्स अब जहाँ रहते हैं वहाँ का एनवायरमेंट क्या है दैट इज कॉल्ड हैबिटेट। एनवायरमेंट क्या है या इकोसिस्टम क्या है दैट इज कॉल्ड हैबिटेट। और जितने भी आपके कीड़े मकोड़े या जो घर पर पहुँचाने वाले जो पेस्ट हैं ये एक पर्टिकुलर क्रॉप से या एक पर्टिकुलर एनवायरमेंट से अटैच हो जाते हैं। अगर किसी फसल में लगातार किसी पेस्ट की प्रॉब्लम है और वो पेस्ट उससे एसोसिएटेड है देन व्हाट वी शुड डू वी हैव टू चेंज दैट क्रॉप। आप उसी जगह दूसरे क्रॉप को ग्रो करिए जिससे कि जो उसका एक होस्ट जो मटेरियल है वो उसमें उस कीड़े को न मिले तो वो कीड़ा फिर वहां से हट जाए। तो मेनी पेस्ट adoption of crop rotation intercropping can bring down the pest load on a particular crop considerably. फसल में चेंज भी करते थे धान गेहूं लगातार ग्रो करने से ही आपके जो पर्टिकुलर पेस्ट वगैरह है जो एसोसिएट वो लगातार उसमें प्रॉब्लमेटिक बने रहे तो फसल चक्र को भी आपको चेंज करते रहना। धान गेहूं के बीच में आप पल्सेस को इंक्लूड करिए और सीड को भी इंक्लूड करिए तो उससे आपकी जितनी हैबिटेट जो पेस्ट के साथ जुड़ा हुआ है वो चेंज होने से लगातार जो प्रॉब्लम बना वो प्रॉब्लम आप कुछ हद तक कंट्रोल कर लेंगे। तो दिस इज आल्सो वन अप्रोच हैबिटेट डाइवर्सिफिकेशन ऑफ क्रॉप्स विल आल्सो वेरी गुड अप्रोच और विल हेल्पफुल इन इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट अप्रोच। नाउ अनदर ब्रॉड अप्रोच इज बायोलॉजिकल मेथड्स। दिस 8 पॉइंट्स वी हैव डिस्कस्ड इन रिस्पेक्ट ऑफ कल्चरल मैनेजमेंट फ्रॉम सैनिटेशन टू हैबिटेट डाइवर्सिफिकेशन दिस ऑल कम्स अंडर कल्चरल मैनेजमेंट। Now another approach is biological methods. Biological methods for control of insect pests is gaining recognition as an essential component of successful IPM.
Biological control involves deliberate introduction and natural establishment of natural enemies in areas where they did not previously occur. In addition to deliberate introduction of biocontrol agents, proper attention needs to be given for conservation and augmentation of natural enemies that already exist in an area. Biological control agents for insect pests are available in nature abundantly. Pathogens causing diseases in insects and destroying them are as follows. I have given some examples of viruses, bacteria, fungi, that if it is applied in the field, then they damage the insects and pests. Viruses ke examples are nuclear polyhedrosis viruses, that is also in short form it is called as NPV. Next one is Brucellosis viruses, that is GV. In bacteria group, Bacillus thuringiensis, Bacillus thuringiensis. This bacteria is very effective in controlling the pests which are attacking the different crops. This Bacillus thuringiensis, in short form, is also called a BT. BT cotton कब आपने नाम कभी आपने पूछता सुना हो? That is that bacteria is very much effective in controlling the pink bollworm in cotton crop, and that same bacteria is also being applied in different other crops also. The next group is fungi. Different funguses are used for controlling or for killing the insect pests in different crops. These fungi are Metarhizium, Beauvanium, Verticillium. This is the name of different fungus. Now, in biological methods, we apply biopesticides. What is biopesticide? The biological agent, the biocontrol agents, microbial pathogens, that is called as microbial pathogens, are applied on the targeted pests in the same way as chemical pesticides. They are often termed as biopesticides or natural pesticides. Any pesticide which includes the living materials, that is called as biopesticide, and these living materials are bacteria, viruses, all these things, materials are used in this biopesticides, and they are also called as natural pesticides. So this is the very good approach for also for the in integrated pest management approach. Overall, our emphasis is to keep our environment clean, sustainable, by adopting this integrated pest management approach, rather than application of different pesticides, insecticides in accessible manner. तो इस integrated pest management का in nutshell अगर आप कहें तो उसका approach करने का main objective यही है कि जहां तक हो सके नेचुरल मटेरियल्स को ही हम प्रेफर करें रादर देन सिंथेटिक और केमिकल्स. जिससे कि आपकी क्रॉप प्लांट हेल्दी हो और एंड सस्टेनेबिलिटी मीन्स व्हाट वॉट एवर द इनपुट्स वेदर इट इज नेचुरल और synthetic material or mechanical process, we are using, that should not be deteriorated so that
is all inputs may be handed over to our coming generation. जो भी हम जल पानी का या वायु का या लैंड का फील्ड का जो भी हम यूज कर रहे हैं किसान खेती के लिए वो हेल्दी कंडीशन में रहना चाहिए. हम एट प्रेजेंट उससे अधिक से अधिक पैदावार लेने का प्रयास करें बट इट शुड नॉट बी डिटेरियोरेटिंग. अगर आप कंटिन्यूअस केवल एप्लीकेशन केमिकल्स का या सिंथेटिक मटेरियल का यूज करेंगे तो व्हाट विल हैपन इन ड्यू कोर्स ऑफ टाइम योर सॉइल मे बी एग्जॉस्टेड इन रिस्पेक्ट ऑफ दिस डिफरेंट माइक्रो ऑर्गेनिजम्स दैट इज वेरी मच रिक्वायर्ड फॉर द ग्रोथ ऑफ द क्रॉप प्लांट्स एंड some soil problem may also arise there like salinity, alkalinity, acidity. These all soil problem may arise. Iske bare mein bhi aapko padhaya jayega bataya jayega ki agar these are problems, soil problem are existing in the field then what we should do. So these all approaches is very important for sustainability of the environment, sustainability of the field. And if we follow this sustainable integrated approach, integrated management approach, then we may be able to hand over this all system, all the resources to our coming generation without any deterioration. So this is all about integrated pest management. Is it clear to all of you? Hello, Mr. Rahul. Yes, sir. ये clear हो गया आपको हिंदी दोनों पे हमने समझाने का प्रयास किया है. Hello. सर एक बात कंक्लूड कर देते हिंदी में ब्रीफ थोड़ा तो हिंदी में तो हम बीच बीच में बताते गए हैं फिर भी मैं आपको फिर से कंक्लूड कर देता हूँ. इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट का मतलब है ये जो भी आप इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट का मतलब है कि फसल की खेती के लिए जो भी हम अप्रोच करते हैं अगर कोई रोग व्याधि पैदा की प्रॉब्लम आती है तो हम उसके लिए केमिकल्स या पेस्टिसाइड का प्रयोग करते हैं जो कि लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा नहीं है एनवायरमेंट के लिए भी अच्छा नहीं है. इसके लिए दो ब्रॉडली दो मेथड हैं कल्चरल मेथड्स एंड बायोलॉजिकल मेथड्स. कल्चरल मेथड्स इज नथिंग आप जो भी एग्रोनॉमिक मैनेजमेंट करते हैं फ्रॉम सोइंग टू हार्वेस्टिंग तक उसमें हर अप्रोच में क्या ढंग से करें जिससे कि आपका ये रोग व्याधि की संभावना काफी हद तक कम हो जाए. तो जिसमें सबसे पहले था सैनिटेशन. सैनिटेशन तो क्लियर है आपको जो भी सीड मटेरियल यूज कर रहे हैं जो भी आप पानी यूज कर रहे हैं एवरीथिंग शुड बी क्लीन. दीज ऑल मटेरियल्स आर अटैच्ड विद आर हैविंग दी सम इंसेक्ट्स एंड एग्स ऑफ दी इंसेक्ट्स दीज आर ऑल इन प्यूपा लार्वे स्टेज दैट शुड नॉट बी अटैच्ड विद द सीड. एंड तो सैनिटेशन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. नंबर सेकंड वन इज टिलेज एंड कल्टीवेशन. खेत की जुताई थॉरली करें. खेत की जुताई कर देने से ही आपकी काफ़ी हद तक इसमें जो कीड़े मकोड़े या जो भी बिगनिंग स्टेज में है वो ऊपर आ जाते हैं खेत के ऊपर और वो उसको नेचुरल तरीके से कंट्रोल हो जाता है वो चिड़ियों के द्वारा या पक्षियों के द्वारा.
वैरायटीज की बात है, प्रजाति सिलेक्शन ऑफ वैरायटीज, प्रजातियों को चुनाव, ऐसी प्रजातियों को चुनाव करें जो कि इन रोग व्याधि से के प्रति प्रतिरोधक क्षमता हो, रेजिस्टेंट वैरायटी मतलब उनके रोग प्रतिरोधक क्षमता हो, ऐसी प्रजातियों का चुनाव करें। टाइम ऑफ सोइंग की बात जाते हैं, बोने का समय, तो बोने का समय जो आपके हर फसल के लिए संस्तुति की जाती है उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करें, क्योंकि जब आप किसी फसल की बुआई देर में करते हैं तो देर में करने से उस फसल की उत्पादन क्षमता घट जाती है, एंड इन रोग व्याधि का जब प्रकोप हो जाता है तो आपकी क्रॉप फेल्योर भी हो जाती है। तो टाइमली सोइंग करने से इन जितने भी रोग व्याधि हैं कीड़े मकोड़ों का प्रकोप होने की संभावना कम होगी। देन हैबिटेट, नेक्स्ट सपोज इज प्लांट पॉपुलेशन, जो भी हम फसल को खेती के लिए उनकी बुआई कितने दूरी पर करें, लाइन सोइंग को प्राथमिकता दें, लाइन टू लाइन एंड प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस को मेंटेन करें, बहुत घना बोने से आपके रोग व्याधि की संभावना बढ़ जाती है। और घना बोने से क्या होता है कि ह्यूमिडिटी बढ़ जाती है फसल के चारों तरफ, जब ह्यूमिडिटी बढ़ जाती है क्योंकि उस दैट ह्यूमिड एनवायरनमेंट इज नॉट रिक्वायर्ड एंड बट दैट आल्सो वो आपके रोग व्याधि के होने की संभावना एनवायरनमेंट को एनवायरनमेंट बन जाता है। तो अगर आप ऑप्टिमम प्लांट पॉपुलेशन या उसको वो रखेंगे तो उसमें ये ह्यूमिडिटी बढ़ने की संभावना कम होगी और रोग व्याधि होने की संभावना कम होने की संभावना काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। फिर खाद और उर्वरक का प्रयोग, खाद जो भी प्रयोग करें देसी खाद वो अच्छी तरह सड़ी होनी चाहिए। केमिकल का अगर आप फर्टिलाइजर का यूज प्रयोग कर रहे हैं तो आप उसमें यूरिया या नाइट्रोजन की मात्रा जो है बहुत अधिक न डालें, जितनी आवश्यकता हो उतना ही डालें, क्योंकि नाइट्रोजन की अधिक मात्रा डालने से वनस्पतिक वृद्धि बहुत बढ़ जाती है एंड दैट इज वेरी मच सुटेबल फॉर अटैक ऑफ दिस इंसेक्ट्स। और संतुलित उर्वरक का प्रयोग करें, अगर नाइट्रोजन की मात्रा अगर आप बढ़ा रहे हैं तो उसके साथ साथ फॉस्फोरस और पोटेशियम वाटर मैनेजमेंट में अगर आप सिंचाई खेती करते हैं तो उसके जो खेत मिट्टी में बहुत सारे जो कीड़े मकोड़े पड़े जाते हैं वो ऊपर आ जाते हैं, सरफेस पर आ जाते हैं, दैट इज कंट्रोल्ड बाय दिस ऑल बर्ड्स ऑल दिस थिंग्स। और देयर आर डिफरेंट मेथड्स ऑफ इरिगेशन, इन दैट मेथड्स फरो इरिगेशन इज प्रेफर्ड। हैबिटेट का डाइवर्सिफिकेशन मींस फसल चक्र का भी आप जो है ध्यान रखें, अगर एक फसल के साथ कोई रोग व्याधि हमेशा हो रहा है तो उस फसल को आप की जगह दूसरी फसल को अडॉप्ट करें, जैसे धान गेहूं फसल चक्र ये बहुत कॉमन है तो उसकी जगह पर आप धान गेहूं के साथ दलहन तिलहन फसल को भी आप उसमें शामिल कर सकते हैं, जिससे कि इन पेस्ट मैनेजमेंट में आपको उसमें हेल्प होगी। बायोलॉजिकल मेथड्स में हमने जो बताया आपको कि जितने भी नेचुरल मटेरियल है, जैसे बहुत सारे कीड़े मकोड़े हैं या बहुत से घास फूस जो प्रॉब्लमेटिक हैं, इन कीड़े मकोड़ों को मारने के लिए हमारे नेचर में उनके किल करने वाले नेचुरल मटेरियल अवेलेबल हैं, उन नेचुरल मटेरियल्स को हम उस एरिया में इंट्रोड्यूस करते हैं और जिससे कि ये जो कीड़े मकोड़े जो आपके फसलों को नुकसान पहुंचा रहे हैं वो इन नेचुरल मटेरियल से नेचुरल इनिमीज से ही कंट्रोल हो जाता है, हमें कोई पेस्टिसाइड और पेस्ट डालने की आवश्यकता नहीं पड़ती। इसी तरह घास वीड मैनेजमेंट में भी बहुत सारे ऐसे कीड़े हैं जो कि वो उनको नेचुरल तरीके से अगर आप उसमें अप्लाई करें तो उससे आपकी ये घास फूस की समस्या समाप्त हो जाएगी। एंड दीज मटीरियल्स आर वायरस बैक्टीरिया बन जाए, इनका आप प्रयोग करके आप नेचुरल तरीके से इन इसको कंट्रोल कर सकते हैं। और ये नेचुरल मटीरियल है बायो बायोलॉजिकल मेथड्स में, ये डिफरेंट बायो पेस्टिसाइड्स आर अवेलेबल इन द मार्केट,
that can be used as controlling material in IPM approval. समझ में बात आई ये हिंदी में? इट इज वेरी सिंपल. कैसे कैसे आप क्या क्या हेलो सर, बोलिए आज का नोट सर भेज दीजिएगा सर. हाँ आज भेज रहा हूँ, तुरंत भेज रहा हूँ. ये चार पेज में है, फोर पेजेस में भी डिटेल. ये हम जो हैंड राइटिंग, हमारी हैंड राइटिंग आप लोगों को समझ में आ रही है? कोई इसमें दिक्कत तो नहीं हो रही पढ़ने में? नहीं सर, ठीक है सर. ये जो उसमें एक एक टाइपिंग होना का समय तो स्टूडेंट है नहीं ना, वो साफ है, इसलिए उसमें मैं हैंड राइटिंग ही भेज रहा हूँ. और इट इज़ वेरी क्लियरली और मैंने पॉइंट वाइज मैंशन किया है, तो आपको समझने में कोई भी दिक्कत नहीं. ठीक है, बस हेडिंग क्लियर और नंबर सही रखना. हाँ, हेडिंग इसमें ना हमने जैसे इंटीग्रेटेड फेस्ट मैनेज